दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube वीडियो में स्वागत है। अगर आपको इंस्टाग्राम रील या पोस्ट में आवाज़ नहीं आ रही किसी की, या फिर अपने खुद की पोस्ट या रील में आवाज़ नहीं आ रही है, जैसे कि इस तरीके से आपके सामने जो है म्यूट वाला यह शो करता है आइकॉन, या फिर जो है कोई एरर आपको शो कर रहा होगा, तो इसके पीछे क्या रीज़न है और आप कैसे अपनी प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसके पीछे कुछ रीज़न्स होते हैं, जिसमें कि सबसे पहला जो रीज़न रहता है वह यह होता है कि जैसे कि कोई ऑडियो है जिस पे कि रील या पोस्ट डली होगी, ठीक है, आपने लगाई होगी या किसी ने उस ऑडियो में, तो अगर वह ऑडियो इंस्टाग्राम से रिमूव हो गई होगी, ठीक है, या फिर जो है अनअवेलेबल हो गई होगी, तो इस तरह की प्रॉब्लम आ जाती है। तो उस ऑडियो में जितनी भी रील या पोस्ट डली होंगी उनमें आवाज़ नहीं आएगी, क्योंकि वह ऑडियो अभी इंस्टाग्राम पे अवेलेबल नहीं है। नंबर सेकंड रीज़न होता है कि रीजनल रिस्ट्रिक्शन होती है, जिस वजह से भी ऐसा होता है कि जैसे कि किसी ने रील या अपनी पोस्ट में लगाया सॉन्ग, ठीक है, तो जैसे कि कुछ कंट्रीज़ होती है जिनमें कि कुछ सॉन्ग्स अलाउ नहीं होते, ठीक है, रीजनल रिस्ट्रिक्शंस होती हैं। तो ऐसा हो सकता है कि कोई ऐसा सॉन्ग आपने लगा दिया होगा, या फिर किसी ने जिसकी आप देख रहे होंगे, तो कई बार एरर दिखाता है कि दिस सॉन्ग इज़ नॉट अवेलेबल, ठीक है, तो इस तरीके से कुछ आपके सामने एरर शो कर जाएगा। तो वह इस वजह से होता है क्योंकि आपकी कंट्री में आपका जो रीजन है उसमें वह सॉन्ग जो है रिस्ट्रिक्टेड है, इस तरीके से, ठीक है। नंबर थर्ड रीज़न यह रह सकता है कि जैसे कि होता क्या है कि जो ट्रेंडिंग ऑडियोज़ होती है उनमें लोग क्या करते हैं, अपने वीडियोज़ बनाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जिसने उस पर मतलब जो उसका मेन जो ओरिजिनल ऑडियो होती है, ठीक है, जिसने उसमें बनाई होगी, तो उसके बाद लोग फिर उसकी ऑडियो पे ही जो है रील बनाना स्टार्ट कर देते हैं। अगर ओरिजिनल क्रिएटर ने ही वह ऑडियो डिलीट कर दी हो गई, या उस अपनी रील को डिलीट कर दिया, तो होता क्या है कि इस तरह की इश्यूज़ आ जाते हैं, जिसमें कि जो दूसरी रील्स होती है जो कि उस ऑडियो ट्रैक पर जो है डली हुई होती है, उनके भी जो आवाज़ है वह नहीं आती है, ठीक है, साउंड इशू आ जाता है। तो यह इसमें कुछ रीज़न्स होते हैं। अब वो बात कर लेते हैं कि आप कैसे अपनी प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। देखिए, अगर आपने जो है अपनी खुद की आपकी कोई रील है, कोई पोस्ट है, आपने उसमें लगाया था ऑडियो, लेकिन अब उसमें आवाज़ नहीं आ रही है और आपने अभी रिसेंट में ही डाली थी, तो जैसे कि इस तरीके से अगर शो कर रहा है, ठीक है, और आप क्लिक करते हैं इस माइक पे तो कोई एरर भी शो नहीं करता, तो फिर इसमें कोई ग्लिच हो सकता है। तो आप क्या करेंगे, अपनी रील या पोस्ट को इस तरीके से क्लिक करके इसको डिलीट करेंगे और री अपलोड करेंगे, ठीक है। उसमें आपको जो है उसमें अब दोबारा से आप जो है सॉन्ग या म्यूज़िक ऐड करके जब अपलोड करेंगे, कभी कभी होता क्या है कि इंस्टाग्राम में कोई ग्लिच चल रहा होता है, उस वजह से सही से जो म्यूज़िक है ऐड नहीं हो पाता है। आपको लगता है कि ऐड हो गया, लेकिन जो है वह ऐड नहीं हो पाता। तो आप जो है दोबारा रीट्राई करेंगे, ठीक है, रीअपलोड कर लेंगे अपनी रील या पोस्ट को। और उसमें आपको एक बात और देखनी है कि एक बार आप ना इंस्टाग्राम को अपडेट करके भी देखिएगा, ठीक है। इंस्टाग्राम को अगर अपडेट आ रहा होगा, इसको भी एक बार अपडेट करके देख लीजिएगा। उसी के बाद आप उसको, अगर अपडेट करने के बाद भी जो है आवाज़ नहीं आती है, तो फिर आप अपनी पोस्ट को जो है डिलीट करके रीअपलोड करेंगे दोबारा से उसमें म्यूज़िक ऐड करके, ठीक है, तो फिर आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से आप जो है कर सकते हैं। या फिर आप जो है इंस्टाग्राम कस्टमर सपोर्ट को भी आप जो है रिपोर्ट कर सकते हैं कि मेरी जो रील है उसमें आवाज़ नहीं आ रही है, तो आप इंस्टाग्राम कस्टमर सपोर्ट को भी जो है इसके बारे में बता सकते हैं। अगर कोई ग्लिच होगा, कोई बग होगा, तो वह भी इस चीज़ को फिक्स कर देते हैं। आशा करता हूँ कि आप सभी को वीडियो पसंद आई है। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।